तो गाइड देख सकते हो अभी हम लोग फिलहाल यहाँ टोल प्लाजा पे रुके हुए थे, सभी लोग यहाँ पे चाय वो पी के यहाँ से निकल रहे हैं हम लोग। तो अभी आपको दिखाते हैं बाइक या रॉयल एनफील्ड, और यहाँ से निकलते हैं फिर गोरखपुर की तरफ और अपना राइड कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। देखते हैं यार आगे क्या प्लानिंग करते हैं हम लोग। काफ़ी अच्छा लगा, मैं रास्ते में ब्लॉग भी बना पाया क्योंकि हैंड ब्लॉग बनाना पड़ रहा है गाइस। तो आप ये देख सकते हो कुछ इस तरह से। तो यहाँ से निकलते हैं हम लोग हैं गोरखपुर के लिए, और सामने जो दिख रहा है टोल प्लाजा पे हम लोग आए थे यहाँ से। तो लेट्स गो गाइस, अभी यहाँ से